मैं भाग गया तो हाँ ठीक है। ये क्या साला खिड़की तो खुला ही रख के गया रे। क्या गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? ये क्या हमको गिरवी रखेगा रे तू? प्रकाश क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? राजू तेरा क्यों किडनी का बीमारी है? तू अभी तक बोला नहीं रे बाबा मेरे को। क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? क्या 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 गुंडा बनेगा रे तू? ये बाबा टाइम बहुत खराब आ गया है। पहले हार्ट में होता था हार्ट अटैक, अभी किडनी में भी हार्ट अटैक होता है।